हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राजदीप और आज मैं वीडियो बना रहा हूँ अपना जो नया वाला DJI Action 5 Pro है उससे। और ये वाला जो है ये DJI Action 2। मेरा जो हेलमेट में लगा हुआ है वो है DJI Action 5 Pro। उसी का रॉ ऑडियो आ रहा है। मैंने कैमरा पे कोई भी माइक वगैरह नहीं लगाया है। ये जो साउंड आप लोग सुन रहे हैं वो पूरा रॉ साउंड है कैमरा का। तो चलिए चलते हैं। DJI Action 2 का मैं वीडियो आप लोगों को दे चुका हूँ। आज मैं आप लोगों को दे रहा हूँ DJI Action 5 Pro का। 4K 60 FPS पे रिकॉर्डिंग हो रहा है और स्टेडी मोड ऑन है। और अभी मैं जा रहा हूँ 40 के स्पीड में। साउंड कैसा आता है, रॉ साउंड का बारे में ये आपका वीडियो है। तो साउंड कैसा है वो आप लोग को बोल दें। रोड का कंडीशन एकदम ख़राब है। कैमरा को शायद थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा। मैं एक जगह रुक के कैमरा को ठीक कर देता हूँ। अभी चलते हैं अभी लोकेशन की तरफ। अभी मैं जा रहा हूँ 80 का स्पीड से और DJI Action 2 का तो साउंड मुझे समझ में नहीं आएगा, लेकिन DJI Action 5 Pro का जो साउंड है वो कैसे आ रहा है आपको जरूर बोलेगा। 80 का स्पीड से DJI Action 5 Pro का साउंड कैसा आता है, आवाज़ आता है कि नहीं। विंड तो हवा तो काफ़ी ज़्यादा है, मेरे हिसाब से आवाज़ तो आएगा ही आएगा। मेरा घर से मेरा शॉप है 7 किलोमीटर दूर और मैं डेली ये अपना सिटी में जाता हूँ अपना बुक शॉप में। अभी 60 का स्पीड है, 60 का स्पीड में शायद साउंड इतना ज़्यादा डिस्टॉर्टेड नहीं होगा। विंड रिडक्शन एकदम हाई पे किया हुआ है। उसका जो नॉइज है ना उसका नॉइज रिडक्शन एकदम हाई पे किया हुआ है। डीजे में एक ऑप्शन आता है जो स्पीड माइक होता है उसका, और वो मैंने इनेबल करके रखा है। तो DJI Action 2 है, इसमें 4K 60 FPS में आपका 14 से 15 मिनट से ज़्यादा वीडियो शूट नहीं होता है। उससे पहले ये कैमरा जो है वो काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाता है और कैमरा अपने आप ही बंद हो जाता है। इसीलिए मैंने DJI Action 5 Pro लिया है। अभी देखते हैं, इसका तो 15 मिनट से ज़्यादा वीडियो हो जाता है। ये भी थोड़ा बहुत गर्म होता है, उतना हीटिंग नहीं होता है इसमें, लेकिन ये गर्म होता है। मैंने आप लोगों को काफ़ी सारा वीडियो दिया है ये ऑडियो टेक्निक के ऊपर। इसका डायनामिक रेट कैसा है DJI Action 5 Pro वो आप लोग जरूर बोलिएगा। ये शूटिंग शूट हो रहा है 4K 60 FPS पे। नेचुरल कलर चेंजिंग वाला जो है उसमें शूट हो रहा है और अल्ट्रा वाइड कैमरा से शूट हो रहा है। रॉक स्टेडी DJI Action 2 का जो मैग्नेटिक माउंट है वो वाला DJI Action 5 Pro में लग जाता है, लेकिन DJI Action 5 Pro वाला DJI Action 2 में नहीं लगता है। पता नहीं ऐसा क्यों, लेकिन ऐसा होना तो नहीं चाहिए था।
पहुंच गया अपने दुकान के सामने। मेरा दुकान है इंडिया और नेपाल के बॉर्डर में है। मैं एक्चुअली रहता हूँ सिलीगुड़ी में, वेस्ट बंगाल में। तो बॉर्डर है वो है आप लोगों का 5 डिग्री के सामने। और यहाँ पे मैं जो नो मैन लैंड होता है इस पर नहीं हूँ, इंडिया के अंदर ही है। मेरा दुकान इंडिया के अंदर ही है। और अब यहाँ थोड़ा बहुत आगे जाएंगे तो आपको नेपाल बॉर्डर मिलेगा। मैं उसके बारे में भी आप लोगों को वीडियो दूँगा। ये है लेट्स मेरा दोस्त अभी देख सकते कस्टमर है थोड़ा बहुत। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक जय हिंद, थैंक यू।